वक्त हम मौजूद हैं मोटरवे रावी पे। ये देख सकते हैं रावी के आप लोगों को मुनासिब दिखा रहे हैं, क्योंकि पानी पानी हो गया है, लाहौर भी पानी पानी हो गया है। आया कि हमारे लाहौर में ये सुनने में आता था कि लाहौर में कभी पानी नहीं आ सकता, लेकिन वो देख सकते हैं न्यू मेट्रो सिटी इस वक्त डूब चुका है। और आप लोगों को दिखाते चले जाएं कि इस वक्त वो मशीनरी का वो हाल है। और मशीनरी के साथ बात की जाए, वहाँ पे रशी एरिया और कोई बाज़ार भी है, और रेस्क्यू की टीमें वहाँ पे आप देख सकते हैं गश्त कर रही हैं। और पानी की इस कदर स्पीड है कि आप देख सकते हैं नीचे, अगर मेरा कैमरामैन दिखाए कि पानी की स्पीड आप चेक करें कि पानी की रफ्तार जो है वो बहुत ही ज़्यादा है। तो लिहाजा आप अपना एहतियात करें अपने ख्याल से, अपने घरों में जो भी दरियाए रावी के आसपास लोग रहते हैं। ठीक है।